हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है ऑनलाइन एग्जाम स्टडी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे जीके का मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर 2, जिसमें जीके के 25 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे जो दोस्तों आपकी आगामी परीक्षा रेलवे, एनटीपीसी और ग्रुप डी में हमेशा आपसे पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज का टेस्ट स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए ऑनलाइन एग्जाम स्टडी यूट्यूब चैनल को और साथ में दबाइए बेल आइकन, ताकि आपको जीके और साइंस की वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। दोस्तों, पहले ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, कृपया आप उसे भी जाकर देख लें, इससे आपका बहुत ही फ़ायदा होगा। दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, मुद्रास्फीति किस कारण से होती है? आपके पास 4 ऑप्शन है दोस्तों, बताइए। दोस्तों, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मुद्रा पूर्ति में वृद्धि तथा उत्पादन में ह्रास। दोस्तों, जब मुद्रा पूर्ति में वृद्धि, इसका मतलब है कि जब अपन पे अच्छे मात्रा में मुद्रा होती है, पैसा होता है, तथा उत्पादन में ह्रास, जो उत्पादन है उसमें कमी होती है, तो दोस्तों इसे हम मुद्रास्फीति कहते हैं। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी उद्यमी द्वारा विज्ञापन तथा जनसंपर्क पर किया गया खर्च उसके किस प्रकार के व्यय का हिस्सा है? दोस्तों, जो लोग जो कंपनियां एडवर्टाइजमेंट में पैसा खर्च करती हैं दोस्तों, वह हमारे किस सूची के अंतर्गत आता है दोस्तों? तो आपको बताना है इसका आंसर। दोस्तों, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मध्यवर्ती उपभोग। दोस्तों, यह जो खर्चा रहता है उनका, ये हमारा मध्यवर्ती उपभोग में आता है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? दोस्तों, आपको इसका आंसर बताना है। दोस्तों, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया। जो भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा है वह ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है? दोस्तों, इसका आंसर होगा 14। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की किस धारा के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकता है? तो दोस्तों, इसका आंसर बताइए आप। फ्रेंड्स, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, धारा 32। जो धारा 32 के तहत संविधान के धारा के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूल अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकता है। अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी की दांडी यात्रा निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? जो गांधी जी की दांडी यात्रा थी, दांडी मार्च, वह निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? दोस्तों, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सविनय अवज्ञा का। दोस्तों, जो गांधी जी की दांडी यात्रा सविनय अवज्ञा का उदाहरण है। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अध्यक्षमत राष्ट्रपति वाली सरकार किस प्रकार से बनती है? दोस्तों, जिस सरकार की अध्यक्षता राष्ट्रपति करता है वह किस प्रकार से बनती है? दोस्तों, आपके पास 4 ऑप्शन है, बताइए इसका आंसर। फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके पेपर में हमेशा पूछा जाता है। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। राष्ट्रपति का लोकमत द्वारा चुनाव, कार्यकाल की निश्चित अवधि, कार्यपालिका तथा विधानमंडल के सदस्यों के बीच कोई दोहराव नहीं होना। दोस्तों, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है? दोस्तों, निम्न में से कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है? इसका आंसर बताइए। इसका आंसर होगा ऐहोल, ऑप्शन नंबर बी, ऐहोल। जो ऐहोल है वह शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने मनसबदारी व्यवस्था का सूत्रपात किया था? फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत जनरली है और पेपर में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से किसने मनसबदारी व्यवस्था का सूत्रपात किया था? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अकबर। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस युद्ध में भारत में फ्रांसीसियों के भाग्य का निर्णय हुआ था?
फ्रेंड्स, क्वेश्चन है निम्न में से किस युद्ध में भारत में फ्रांसीसियों के भाग्य का निर्णय हुआ था? तो फ्रेंड इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बांडीवॉस की लड़ाई, बांडीवॉस का युद्ध। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और रिपीट होता रहता है। क्रीमियम युद्ध का समापन किस प्रकार हुआ था? क्रीमियम युद्ध था, उसका समापन किस प्रकार हुआ था? दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पेरिस समझौता। जो पेरिस समझौता के द्वारा ही क्रीमियम युद्ध का समापन किया गया था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो दोस्तों इसका आंसर बताइए। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, गोदावरी। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी गोदावरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमालय पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, हिमालय पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, बलित पर्वत। जो हिमालय पर्वत श्रृंखला उदाहरण है वह बलित पर्वतों का है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सी उष्ण महासागरीय धारा है? निम्न में से कौन सी उष्ण महासागरीय धारा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, गल्फ धारा। जो गल्फ धारा है वह उष्ण महासागरीय धारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है न्यूरॉन क्या होता है? साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और रेलवे में तो काफ़ी बार पूछा जाता है। न्यूरॉन क्या होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई। जो न्यूरॉन है वह तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है गुर्दे की निस्यंदन इकाई कौन सी होती है? जो गुर्दे की निस्यंदन इकाई कौन सी होती है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नेफ्रॉन। जो नेफ्रॉन है वह गुर्दे की निस्यंदन इकाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उच्चतर पौधे के बीजों के पोषक ऊतक को क्या कहते हैं? जो उच्चतर पौधे होते हैं उनके बीजों के पोषक ऊतक को क्या कहते हैं दोस्तों? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा एंडोस्पर्म। जो एंडोस्पर्म है वह उच्चतर पौधे के बीजों के पोषक ऊतक को कहते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। दोस्तों इसका क्वेश्चन है ईस्ट महत्वपूर्ण स्रोत है। जो ईस्ट है वह किस चीज़ का महत्वपूर्ण स्रोत है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विटामिन बी का। जो ईस्ट है वह विटामिन बी का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन एक सूची है, हमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मैच करना है। तो दोस्तों बैक्टीरिया, फंगस, प्रोटोजोआन, वायरस। दोस्तों इससे होने वाली बीमारियां हैं, आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। इसके लिए आपको 5 सेकंड दिए जाएंगे। दोस्तों वैसे इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और मैं आपको समझा भी देता हूँ, जो बैक्टीरिया है वह उससे तापेदिक रोग फैलता है और जो फंगस है उससे दांत फैलता है। प्रोटोजोआन से कालाजार फैलता है और जो अपना 4th नंबर का डी है वायरस, वो इन्फ्लुएंजा को फैलाता है। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत मिलेंगे। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पदार्थ की तरंगें किस प्रकार की होती हैं? पदार्थ की तरंगें किस प्रकार की होती हैं? दोस्तों इसका आंसर है दे ब्रॉगली तरंगें। जो पदार्थ की तरंगें होती हैं वह दे ब्रॉगली तरंगें होती हैं। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें क्रीम किस कारण से अलग हो जाती है? दोस्तों वह कौन सा बल है जिसके कारण क्रीम अलग हो जाती है? तो दोस्तों ये काफ़ी सरल क्वेश्चन है और इसका आंसर है अपकेंद्रीय बल द्वारा। अपकेंद्रीय बल द्वारा दूध से मक्खन क्रीम अलग हो जाती है। दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है गैस तापमापी द्रव तापमापियों की तुलना से ज़्यादा संवेदी होते हैं क्योंकि? दोस्तों चार ऑप्शन है, आप पे बताइए इसका आंसर। गैस तापमापी द्रव तापमापियों की तुलना में ज़्यादा संवेदी होते हैं क्योंकि? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा गैस का प्रसार गुणांक अधिक होता है। गैस का प्रसार गुणांक अधिक होता है। अब हम अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में क्या प्रकाश की वायुमंडलीय अपवर्तन का परिणाम नहीं है? निम्न में से क्या प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन का परिमाण नहीं है? दोस्तों चारों ऑप्शन है, पढ़िए इन्हें, आप बताइए इसका आंसर। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सूर्यास्त के समय लाल दिखाई पड़ना प्रकाश में वायुमंडलीय अपवर्तन का परिणाम नहीं है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निबल कितने बिटों का होता है? दोस्तों कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा 4। एक निबल 4 बिटों के बराबर होता है। दोस्तों अब हम अपनी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, HTML में टैग किसमें परिबद्ध कुंजी शब्दों के बने होते हैं? HTML में टैग किसमें परिबद्ध कुंजी शब्दों के बने होते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कोणीय कोष्ठक। जो कोणीय कोष्ठक है, HTML टैग परिबद्ध कुंजी शब्दों के कोणीय कोष्ठक के बने होते हैं। दोस्तों ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। दोस्तों अगर आपने अपना टेस्ट दिया है तो आप मुझे अपना नंबर कमेंट बॉक्स में बताइए। दोस्तों अगर आप ऑनलाइन एग्जाम स्टडी पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के संग मेरी वीडियो शेयर कीजिए। और दोस्तों मैं वीडियो काफ़ी मेहनत से बनाता हूँ, इसे लाइक भी कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स।